قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم. معزز سامعین کرام, جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہی ہیں, آج کی یہ نشست ساتویں نشست جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت اور اس کے بعد سے پیش آنے والے حالات, اہم اہم واقعات ہجرت سے پہلے تک کے یعنی مکی زندگی بیان کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی. جیسا کہ بیان کیا گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبوت سے پہلے خلوت نشینی اختیار فرمایا کرتے, آپ کو یہ پسند ہو گیا تھا کہ آپ اکیلے رہنا, اللہ کی عبادت کرنا اس میں مشغول ہوا کرتے. اس کے بعد یہ حال رہا کہ آپ غار میں تشریف لے جاتے اور وہاں پر اللہ کی عبادت میں مشغول رہا کرتے. غار حرا میں کئی کئی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں مصروف رہتے, یہ طریقہ کار رہا. اور ابتدائے نبوت سے پہلے یعنی اعلان نبوت سے پہلے آپ کو سچے خواب آنے شروع ہوئے, اور سچے خواب آنے کے بعد صبح جو آپ نے دیکھا ہو آپ کو سامنے حقیقت صبح میں نظر آنے لگتا. اس طرح ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں اللہ کی عبادت میں مشغول تھے کہ اللہ کے حکم سے حضرت جبریل امین تشریف لاتے ہیں اور لا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں پڑھیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ما انا بقاری, میں پڑھنے والا نہیں ہوں. یہاں پر بعض حضرات سے معنی کے لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں, میں پڑھنا نہیں جانتا, اس طرح کے ترجمے انہوں نے کیے اور یہ بیان کیا. لیکن علماء نے بیان کیا ما انا بقاری, یعنی میں پڑھنے والا نہیں ہوں. اس سے مراد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عبادت میں, اللہ کی یاد میں ایسے مستغرق تھے کہ آپ کو جھنجھوڑ کر ہلا کر کہا گیا پڑھیے, آپ نے کہا میں پڑھنے والا نہیں ہوں, اب میں نہیں پڑھوں گا. تین مرتبہ جب اس طرح کیا گیا اس وقت جبریل امین نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا. جب آپ جس کی عبادت میں مستغرق ہیں, کھوئے ہوئے ہیں, جس کی یاد میں, اسی کے نام سے آپ پڑھیے, جب آپ کو کہا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پڑھنا شروع کیا. اور جو لوگ لفظ امی کا ترجمہ نہیں پڑھنے والے یعنی پڑھنا لکھنا نہیں جانتے کرتے ہیں وہ غلط بات ہے. اس کے معنی یہ بتلائے گئے کہ دیکھو جیسے ہند کے رہنے والے کو ہندی کہا جاتا ہے, مدینے کے رہنے والے کو مدنی کہا جاتا ہے, ویسے ہی مکے کے رہنے والے کو مکی بھی کہا جاتا ہے. مکہ تو یہ بعد میں نام پڑا, پہلے اس کا نام ام القریٰ تھا. اس کا نام ام القریٰ, ام القریٰ کے معنی سارے قریوں کی اصل جڑ ماں, ام القریٰ نام پڑا. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
ام القرى مکہ مکرمہ کے رہنے والے تھے، اس لیے ام القرى کے رہنے والے کو امی بھی کہا جاتا ہے، اس لحاظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام امی ہے۔ یہ ایک وجہ بتائی، اور دوسری وجہ یہ بتائی گئی کہ امی سے مراد دنیا کے کسی شخص نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم نہیں دی، وہ مراد ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سوائے اللہ کے کسی نے تعلیم نہیں دی، اسی لیے تو ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے وعلمک ما لم تکن تعلم، اور ہم نے تم کو سکھلایا جو آپ نہیں جانتے تھے۔ تو سکھانے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اللہ کے سوا آپ کا کوئی معلم نہیں ہے، کوئی استاذ نہیں ہے۔ جبریل امین واسطہ ہیں اللہ کی تعلیم کا، جو اللہ نے حکم دیا وہ آ کر سنا دیا کرتا۔ تو تعلیم دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں۔ غرض یہ کہ جب آپ کے ساتھ یہ واقعہ پیش آتا ہے تو آپ ایک نئی بات آپ کے ساتھ ہوتی ہے تو فوراً اپنے گھر تشریف لاتے ہیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرماتے ہیں مجھے چادر اڑا دو، مجھے چادر اڑا دو، کیونکہ یہ جو واقعہ ہوا تھا معمولی بات نہیں تھی، بہت بڑی بات تھی، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر یہ قرآن ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ اس کی خشیت، اس کی ہیبت سے ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ تو یہ قلب اتھر ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اللہ کے کلام کو اپنے اندر سمو لیا، اس کو برداشت کر لیا۔ یہ وحی کا جو سلسلہ ہوتا کوئی معمولی بات نہیں ہوتی، بہت سخت معاملہ تھا۔ یہ قلب اطہر نے اس کو برداشت کیا، اس وجہ سے یہ جو کیفیت آپ کے اوپر آئی تھی کہ آپ پسینہ پسینے میں شرابور ہو چکے، اسی لیے اپنے سے بتایا گیا کہ ایک مرتبہ کسی صحابی کے گود میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک تھا، اسی وقت وحی کا نزول ہوا تو وہ صحابی عرض کرتے ہیں کہ مجھے ایسا لگا آپ کا سر اقدس اتنا بھاری ہو گیا، اتنا وزن ہو گیا، مجھے محسوس ہونے لگا کہ نہیں میری ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ نہ جائے وزن کی وجہ سے، اتنا بھاری ہوتا ہے وہ بوجھ وحی کا۔ اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قلب اطہر پر لیا، اس کو برداشت کیا، وہ اس کی وجہ سے وہ کیفیت تھی۔ آپ فرماتے ہیں مجھے چادر اڑا دو، چادر اڑا دو۔ پھر اس کے بعد بی بی خدیجہ سے تمام واقعہ بیان فرماتے ہیں، تو اس وقت بی بی خدیجہ فرماتی ہیں آپ ہرگز مت گھبرائیں، کیونکہ آپ سب کے ساتھ بھلا کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ کوئی برائی ہونے نہیں دے گا، آپ کو تسلی دیتے ہیں۔ اور پھر اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جاتے ہیں، تو وہ بڑے عالم تھے، اہل کتاب اور آسمانی کتابوں کے عالم تھے۔ انہوں نے یہ سب واقعہ سننے کے بعد کہا جیسے تم کہہ رہے ہو، تو وہ اگر واقعہ سچ ہے تو وہ آنے والے جبریل ہیں اور آپ نبی ہیں، آپ ہجرت کریں گے اور آپ کی قوم آپ کے در پہ ہوگی، آپ کو تکلیفیں پہنچائے گی، اگر میں اس وقت زندہ رہوں گا تو ضرور آپ پر ایمان لاؤں گا، آپ کا ساتھ دوں گا۔ اس طرح انہوں نے بیان کیا۔ غرض یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لاتے ہیں۔ اب اس کے بعد چونکہ آپ کو نبوت سے سرفراز فرما دیا گیا، آپ نے دین کی تبلیغ شروع فرما دی،
लोगों को अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाने लगे और कहने लगे कि मैं अल्लाह का नबी हूँ। चुनाचे हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इब्तदाए ज़माने से बचपन जवानी हर हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रहा करते थे, आपके दोस्त की तरह आप रहते थे, हर राज की बात आपको बताया करते थे। चुनाचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला को बतलाया कि देखो मुझ पर वही का नज़ूल हुआ, फरिश्ते ने आकर ये कुरान की आयतें मुझे सिखलाईं और अल्लाह एक है, उसी की इबादत करनी चाहिए और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो फौरन आपने इस्लाम कबूल किया, बिला किसी तामुल के फौरन ईमान लाए। इसीलिए बताया गया कि ईमान लाने वालों में सबसे पहले औरतों में सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हैं और आदमियों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला हैं और बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला हैं। जैसा कि बताया गया कि रिवायत में आता है कि 10 साल आपकी उम्र शरीफ, बास रिवायत के मुताबिक 12 साल आपकी उम्र। तो इतनी कम उम्र में जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान फरमाया कि मैं नबी हूँ, तो अली रज़ी अल्लाह तआला ने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। अली रज़ी अल्लाह तआला कौन हैं? वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई होते हैं, हज़रत अबू तालिब के बेटे होते हैं। फिर ग़ुलामों में जैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला इस्लाम कबूल करते हैं। ये चार हस्तियाँ अव्वलीन में से हैं जो सबसे पहले इस्लाम कबूल करे। उसके बाद एक सिलसिला शुरू हो गया, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला लोगों को बतला दी कि देखो इस्लाम सच्चा मज़हब है, इसके अंदर अल्लाह की इबादत का हुक्म मिलता है, बातिल खुदाओं से हमें दूर रहने का हुक्म मिलता है, सच्चाई का हमें हुक्म मिलता है, बुराई से हमें मना किया जाता है, बेहयाई से हमें मना किया जाता है। इस तरह की बातें सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला लोगों को बताते तो आपके बताने से, आपकी तरगीब दिलाने से कई लोग इस्लाम कबूल करते हैं। और यह इब्तदाई ज़माना था, लोगों को अपने तौर पर एक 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 करके लोगों को बताया जा रहा था। जब कुछ लोग इस्लाम कबूल कर लिए, एक जमात बन गई, तो उस वक्त अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ वअन्ज़िर आशीरतक अल-अक़रबीन, आप अपने रिश्तेदारों को डराएं अल्लाह के अज़ाब से। तो चुनाचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ पर चढ़ते हैं और उसके बाद ऐलान करते हैं, लोगों मेरी बात सुनो। तो बताया गया कि पहले ज़माने में ये मीडिया, ये पेपर, ये न्यूज़, ये सब चीज़ें नहीं थी। उस वक्त वहाँ पर कोई ऐलान करना होता तो पहाड़ पर चढ़कर लोगों को जमा किया जाता और अपनी बात बता दी जाती, तो सारे लोग अपने अपने लोगों को वो बात बता देते, इस तरह बात फैलती, वो ज़रिया था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ज़माने के उस ज़रिए को इस्तेमाल किया। तो मुसलमानों को चाहिए कि जो ज़माने में जो ज़रिया इस्लाम को फैलाने के लिए मौसर और फ़ायदेमंद हो उसको हासिल करना चाहिए, उसके ज़रिए दीन की इशार, दीन को फैलाने की कोशिश करनी चाहिए। गर्ज ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों अगर मैं ये कहूँ कि सुबह या शाम में एक लश्कर तुम पर हमला आवर होने वाला है, दुश्मन तुम पर हमला करने वाले हैं, तो क्या तुम लोग मेरी बात पर यकीन करोगे, भरोसा करोगे? तो उन सब ने कहा हाँ हम मान लेंगे।
क्योंकि हमने देखा कि आप हमेशा सच कहते हैं। तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो लोगों, अल्लाह एक है, अल्लाह की इबादत करो, मैं अल्लाह का नबी हूँ। जब आपने ये ऐलान फरमाया तो अबू लहब ने कहा तब्बन लक, यानी खराबी हो तुम्हारी, तुम्हारे दोनों हाथ टूट जाए, तुमने इस बात को कहने के लिए हमें जमा किया। इस तरह कहा। अबू लहब कौन है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा होता है रिश्ते, लेकिन हद से ज़्यादा दुश्मनी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो किया करता। और बताया गया कि इस्लाम से दुश्मनी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी की एक और वजह ये थी, जैसा कि एक मरतबा का वाक़िया बचपन में कुश्ती का मुकाबला हुआ था, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया कि मैं मेरे चचा अबू तालिब को आपसे ज़्यादा चाहता हूँ, जब उन आपने फरमाया था, वो एक वजह थी। दूसरी वजह यह थी, अबू लहब वो काबे का मुतवल्ली था, काबे की ज़िम्मेदारी वगैरह सब उसके हाथ में, सारे बुत वगैरह की जो भी पूजा वगैरह होती वो सब होती, तो उसके जो नजराने वगैरह होते उसे मिलते, बहुत मालदार था, उसके ज़रिए उसकी आमदनी थी। अब अगर वो इस्लाम कबूल कर लेता तो ये सारे बुत निकाल कर फेंकने पड़ते, और सारे नजराने जो आते हैं इसके पास वो बंद हो जाएंगे। तो उसने कहा कि अगर मैं इस्लाम कबूल करता हूँ तो मेरा नुकसान है, मैं मालदार हूँ, लाखों रुपये उसको आते हैं सालाना, उस पैसों से उसको ऐश हो रहा है, मज़े से ज़िंदगी गुजर रही है, तो वो इस्लाम कबूल करके ये सब आने वाली आमदनी को कैसे बंद कर दे। एक वजह ये भी थी, और एक वजह यह थी कि उसके अंदर दुनिया की मोहब्बत बहुत ज़्यादा थी, तो वो गरीबों के साथ हमदर्दी करना, किसी अक्सर का खैरा करना, इन सब चीज़ों से दूर था। सख्त मिजाज वो शख्स था। गर्ज ये कि जब उसने इस तरह के अल्फाज कहे गुस्ताखी की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, तो अल्लाह ताला ने सूरह लहब नाज़िल फरमाया, तब्बत यदा अबी लहब व तब, टूट गए दोनों हाथ अबू लहब के और वो हलाक हो गया। तो यहाँ पर वो पूरी की पूरी सूरत नाज़िल हुई, जिसके अंदर उसकी हलाकत और उसकी बीवी की हलाकत और उसको अज़ाब में मुब्तला किया जाने की खबर दी गई, और फरमाया गया मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, ना ही उसका माल उसे काम आया, ना उसकी औलाद उसके काम आई। उसे गुरूर था, मैं बहुत मालदार हूँ, चार पैसे फेंकूँगा तो मेरे पास सब लोग आ जाएंगे, और मेरे बहुत सारे औलाद हैं, मुझे कुछ होगा तो मेरी औलाद मुझे देख लेगी। लेकिन हुआ ये कि ऐसा बीमार पड़ा कि जिसम के अंदर फोड़े वगैरह ऐसी सख्तरीन बीमारी ऐसी आ गई, तो उसको ले जाकर दूर डाल दिए उसके बेटे, और वो बीमारी में तड़प तड़प कर मर गया, तो उसकी लाश को तक हाथ लगाना पसंद नहीं करे। यहाँ तक कि जब लाश सड़ने लगी, बदबू आने लगी, तो लोगों ने कहा तुम लोग कैसे बेटे हो, शर्म करो, अपने बाप की लाश को दफन तक नहीं करते, तुम मजदूरों को मजदूरी देकर उसकी लाश को दफन करने लगा है। इतनी सख्तरीन दर्दनाक इबरतनाक उसकी मौत होती। गर्ज ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख को सजा दी, और ये इब्तदाई ज़माना है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाने लगे, तो चंद लोग जमा हो गए, इस्लाम कबूल किए। अब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिला कि रिश्तेदारों को इस्लाम की दावत दें। आपने रिश्तेदारों को भी, अपने कबीले वाले सबको जब दावत दी इस्लाम की, तो सारे लोग जो इस्लाम के ख़िलाफ़ थे, यानी जो अपने माबूदों की मोहब्बत में अंधे थे, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी शुरू कर दी। क्यों? उनके खुदाओं को बुरा भला कहा जा रहा है, उनके खुदाओं को बातिल कहा जा रहा है, तो ये उनको मंजूर नहीं था। उन्होंने कहा ये कहाँ से नया दीन ला लिए,
ये दिन जिसके अंदर हमारे खुदाओं को बातिल कहा जा रहा है, हम कैसे मान लेते। इस तरह वो दूर हो गए और इस्लाम से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी उनके दिलों में बैठ गई। अब जो लोग इस्लाम कबूल किए उनके ऊपर जुल्म शुरू हो गया। चुनाचे सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जैसे आता है, उमैया बिन कल्ब जो उसका उनका मालिक था, तरह तरह की अज़ियतें तकलीफ़ें दिया करता। चुनाचे बताया गया कि गर्म तपती हुई रेत पर बरहना जिस्म आपको लिटा दिया जाता और आपके ऊपर वजनी पत्थर रख दिए जाते हैं ताकि आप हिल ना सकें और ज़्यादा गर्मी आपके जिस्म को लगे। इतनी सख्त गर्मी, इतनी तकलीफ़ होती कि जिसकी वजह से नबी हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला बेहोश हो जाते और इतना मारता कि लहू लहान हो जाते, बेहोश होकर गिर पड़ जाते। लेकिन उतने मार खाने के बावजूद, उतने तकलीफ़ें बर्दाश्त करने के बावजूद वो कहता कि इस्लाम छोड़ दे। तो आप जवाब देते, अहद अहद अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। फिर जैसा कि बताया गया, हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाहु तआला के उनके वालिद हज़रत यासिर, उनको इतना मारा गया, इतना मारा गया कि हज़रत यासिर रज़ी अल्लाहु तआला शहीद हो गए। फिर उनको ख़ुद हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाहु तआला को कुफ़ार ने इतना मारा कि आप बेहोश हो गए। उनकी वालिदा माजिदा हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाहु तआला, उनको भी जब मालूम हुआ कि आप इस्लाम लाई, तो अबू जहल नेज़े से आप पर वार करता है, आपके नाप के नीचे जैसे ही वार करता नेज़े से, उसकी वजह से आप शहीद हो जाते हैं। इस्लाम में सबसे पहली शहीद होने वाली औरत हज़रत सुमैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। गर्ज ये है कि ख़ानदान का ख़ानदान अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के दीन के वास्ते अपनी कुर्बानी दे दिया और यूँ ही हम तक इस्लाम नहीं पहुंचा। उन सहाबा इकराम ने बहुत सारी तकलीफ़ें बर्दाश्त की, बहुत जुल्म को सहा है। ये तो जान के कुर्बानियाँ दी, माल की भी कुर्बानियाँ बेहिसाब सहाबा इकराम ने दी। जैसा कि बताया जाता है कि जो सहाबा इकराम इस्लाम कबूल करते उनको तकलीफ़ें दी जाती, मजबूर किया जाता, जब वो मजबूर होकर जाना चाहते तो उनसे कहा जाता कि अगर तुम जाना चाहते हो तो शर्त यह है कि तुम सारा माल यहाँ छोड़कर जाना, तुम्हारा घर तुम्हारा माल सब हम ले लेंगे, ये मंजूर है तो जाओ। तो सहाबा इकराम ने इस्लाम के खातिर, ईमान के खातिर सारा घर माल हर चीज़ कुर्बान करने हंसी खुशी तैयार हो, लेकिन इस्लाम से नहीं फिरे। चुनाचे बताया जाता कि हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाहु तआला जब आप पर जुल्म होने लगे, तकलीफ़ें दी जाने लगी, तो आपने मजबूर होकर हिजरत करनी चाहिए, तो कुफार ने उनको रोक लिया और कहा अगर आप जाना चाहते हैं तो आपके लिए शर्त यह है कि अपना घर अपना माल सब कुछ छोड़कर जाना पड़ेगा, अगर ये शर्त मंजूर है तो आप जा सकते। तो हज़रत सुहैब रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया ये घर ले लो, ये माल ले लो, जो लेना है ले लो, मुझे इस्लाम पर कायम रहना है, इस्लाम के खातिर ईमान के खातिर मैं ये सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार, सब कुछ छोड़ कर आप हिजरत फरमाएं। चुनाचे बताया जाता है कि 3 साल ऐसे ही गुजरे, उसके बाद अल्लाह के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान फरमाया, रिश्तेदारों को इस्लाम की तरफ बुलाया, तो उसके बाद लोग जब इस्लाम में दाखिल होने लगे तो ये
पांचवा छठवां साल था जिसके अंदर अहम लोग इस्लाम में दाखिल हुए, इस्लाम को जिनके ज़रिए कुव्वत और ताकत मिली। तो बताया जाता है कि अबू जहल, जिसके बारे में बताया जाता है कि वो पहले तो बहुत ज़्यादा अक्लमंद, समझदार, इल्म वाला, साहिब राय समझा जाता था। लोग उसके पास जब भी कोई परेशानी आती, कोई मसला आता, उससे मशवरा लेते हुए उसकी अक्लमंदी, उसकी समझदारी की वजह से उससे पूछा करते थे क्या करना चाहिए। लेकिन जब उसने इस्लाम कबूल नहीं किया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी की, तो उसका नाम पड़ गया अबू जहल, जहालत का बाप, यानी जाहिलों का सबसे बड़ा सरदार उसका नाम पड़ गया। क्यों? उसने हक की तरफ नहीं रगबत की, हक को उसने झुठला दिया। बताया जाता है कि अबू जहल जब इस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी करने लगा, इस्लाम से दुश्मनी किया और सख्त दुश्मन था हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे तो आपकी शान में गुस्ताखियाँ करने लगता है, वो बहुत सख्त बुरा भला कहता है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ होती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाते हैं, आपके चचा जान हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु एक बहादुर शख्स, बहुत ही हिम्मत वाले और सरदार और पहलवान किस्म के हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु, सेहतमंद, क़ुव्वत के मालिक, जिस अच्छे जिस्म के मालिक थे और पढ़े लिखे और समझदार इंसान थे। उनका ये मामूल रहता कि अक्सर शिकार के लिए निकल जाते, शाम को जब शिकार के बाद वापस आते तो काबे के पास बैठते, दोस्तों के साथ, बड़े बड़े सरदार जो कबीले के होते हैं उनके साथ कुछ देर बैठते, उसके बाद घर तशरीफ ले जाते। उसी तरह शिकार फरमाने के बाद आप तशरीफ़ लाए हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु, तो लोगों ने कहा कि हमज़ा, आज अबू जहल ने आपके भतीजे के साथ बहुत बुरा सलूक किया, उसने बहुत तकलीफ़ दी, उनको बहुत बुरा भला कहा। जैसे ही ये सुनना था, ये खूनी रिश्ता, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भतीजे होते हैं, जैसे ही मालूम हुआ कि भतीजे को बुरा भला कहा, गाली गलौज किया, तो इनका गुस्सा जलाल बहुत बढ़ जाता है। अपने साथ तीर कमान लिए हुए थे, कमान वो लेकर सीधा उसके पास पहुँचते हैं, पहुँचने के बाद उसके सर पर वो कमान से ज़ोर से मार देते हैं और कहते हैं कि तूने मेरे भतीजे के साथ गुस्ताखी की, उनके साथ बदसलूकी की, तो सुन ले, मैं अपने भतीजे के दीन को कबूल करता हूँ, मैं इस्लाम कबूल करता हूँ, अब तू क्या कहता है बोल। इस तरह आपने इस्लाम कबूल करना और इस्लाम में दाखिल हुए। अब जो इस्लाम के दुश्मन थे वो लोगों के ऊपर ये सदमा गुजर गया, क्योंकि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु बहादुर शख्स, पहलवान शख्स, कबीले के सरदारों में उनका नाम होता, वो इस्लाम कबूल कर लिए तो इस्लाम को ताकत मिल गई। फिर उसके बाद नबुव्वत के ऐलान के पाँचवें या छठवें साल का वाकया है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, दो उम्र में से एक उम्र के ज़रिए इस्लाम को ताकत अता फरमा, उसको इनको ईमान की दौलत से सरफराज करना। तो बताया गया कि एक उम्र अबू जहल का नाम था, उमर बिन हिशाम, और एक उम्र हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु, और एक रिवायत में आता कि खुसूसी तौर पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, उमर बिन खत्ताब को ईमान की दौलत से सरफराज फरमा कर दीन को, इस्लाम को कुव्वत बख्श, दुआ फरमाई। तो वो दुआ का ये नतीजा हुआ
جیسا کہ وہ واقعہ مشہور ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ پورے مکہ میں چند لوگ 10-12 آدمی چند گنتی کے لوگ پڑھنا لکھنا جانتے تھے، ان میں سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی تھے اور بہت بہادر، طویل قامت اور جریر صحت مند پہلوان حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھے اور راست باز تھے، ہمیشہ صاف بات کرنے والے، لیکن اپنے آبائی دین کی طرف ان کی رغبت تھی، اسلام قبول نہیں کیے تھے، اعلان نبوت ہونے کے 5-6 سال تک آپ اسلام قبول نہیں کیے، بلکہ اسلام اور مسلمانوں کے دشمن تھے۔ آخر میں دیکھے کہ اکثر لوگ اسلام قبول کرتے چلے جا رہے ہیں، مسلمان ہوتے چلے جا رہے ہیں، مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے تو انہوں نے سوچا کہ اب یہ سلسلہ ختم کرنا چاہیے، تو انہوں نے تلوار، ننگی تلوار لیے، غصے کی حالت میں نکلتے ہیں کہ آج یہ قصہ ختم ہی کر دیتا ہوں، آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کر دوں گا، یہ سلسلہ ہی ختم ہو جائے۔ یہ سوچ کر، یہ ارادہ کرتے ہوئے بہت ہی جلال میں اپنے گھر سے نکلتے ہیں۔ رستے میں حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملتے ہیں، ابھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ اسلام قبول کر گئے، پوچھتے ہیں کہ کہاں کا ارادہ ہے عمر، بہت غصے میں نظر آتے وہ، تو انہوں نے کہا کہ میں پیغمبر رسول کا کام تمام کرنے جا رہا ہوں، یہ قصہ ہی ختم کر دوں گا۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو غصہ تھا، ان کے اس غصے کو ادھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹانے کے خاطر اس طرح ان کی توجہ بٹ جائے، وہ کہتے ہیں وہاں تو بعد میں جانا، پہلے اپنے گھر کی خبر لو۔ انہوں نے کہا میرے گھر والوں کو کیا ہوا، تو انہوں نے کہا کہ تمہاری بہن اور بہن بھائی مسلمان ہو چکے ہیں، اسلام لا چکے ہیں، پہلے ان کی تو خبر لو، پیغمبر اسلام کے پاس بعد میں جانا۔ ادھر جانے والے اپنے بہن کے گھر چلے جاتے ہیں، دستک دیتے ہیں، دروازہ نہیں کھلتا، کچھ دیر کے بعد پھر دستک دینے، آواز دینے کا دروازہ کھلتا، پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بہن بھائی سے کہتے ہیں کہ بولو کیا پڑھ رہے تھے، کیا کر رہے تھے، انہوں نے جواب نہیں دیا تو ان کو سخت غصے میں مارنے لگتے ہیں، یہاں تک کہ ان کو سخت مارتے ہیں تو بہن بچانے کے لیے آتی ہیں، تو بہن کو بھی غصہ کرتے ہیں، ان کو بھی مارتے ہیں، تو ان کو جب رسید کرتے ہیں تھپڑ وغیرہ، تو آپ کے چہرے سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی بہن جیسے ہی خون نکلنا شروع ہوتا اور ان کے سخت کلامی کو انہوں نے سنا تو سمجھ جاتے ہیں کہ اب یہ لوگ تو ماننے والے نہیں ہیں، جو بہن کبھی مجھے بڑی آواز سے جواب نہیں دی وہ مجھ پر جواب بھی دے رہی ہے اور میرے خلاف کھڑی بھی ہو گئی ہے، تو کچھ نہ کچھ بات ہوگی، سننا چاہیے، ان کا غصہ کچھ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بہن، بتاؤ تو صحیح تم کیا پڑھ رہے تھے، تو انہوں نے جو ایک صحابی رسول کو چھپا دیا تھا ان کو بلاتے ہیں، جو تعلیم دے رہے تھے قرآن کی، تو بتاتے ہیں تو وہ قرآن سورہ طہٰ کی ابتدائی آیتیں تلاوت فرما رہے تھے، وہ بتایا گیا تو آپ کے اوپر ایسا اثر ہوتا ہے کہ آپ کے آنکھ سے آنسو جاری ہو رہا، اور فوراً نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بابرکت میں تشریف لے جاتے ہیں۔ وہاں پر دار ارقم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ عبادت میں مشغول تھے، چھپ کر عبادت کی جا رہی، کیوں؟ اگر لوگوں کو معلوم ہوگا تو لوگ مسلمانوں کو تکلیف دیں گے، یہ اسلام قبول کر لیا اس کو تکلیف، یہ اسلام کو اس کو تکلیف، تو اس طرح ہو رہا تھا، تو چھپ چھپ کر عبادت کی جاتی تھی۔ تو ادھر خبر ہو چکی تھی کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ تلوار لیے ہوئے آ رہے ہیں، تو جیسے ہی دستک دی گئی، آواز دی گئی، تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا
अगर उमर अच्छे इरादे से आए हैं तो ठीक है, वरना उनकी ही तलवार से उनकी गर्दन अलग कर दी जाए, क्योंकि वो भी बहुत बड़े बहादुर पहलवान थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान। गज़िये के दरवाज़ा खोला गया, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अंदर तशरीफ़ लाते हैं, लाते ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ उमर, क्या अभी वक्त नहीं आया इस्लाम कबूल करने का? तो फौरन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु दौड़ते हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत दावत में हाजिर होते और कलमे शहादत पढ़ कर इस्लाम कबूल फरमाते। और ये खुशी का ऐसा माहौल होता कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नारे तकबीर बुलंद फरमाते तो सारे सहाबा कराम अल्लाहु अकबर का नारा जो बुलंद करते तो सारा मक्का, मक्के की पहाड़ियाँ गूंज उठती। तो सबसे पहले इस्लाम में नारे तकबीर जब बुलंद हुआ तो वो मौका था हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम कबूल करने का। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले नारे तकबीर बुलंद फरमाया, उसके बाद उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम हक पर नहीं हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ हम हक पर हैं। तो फरमाया, हम हक पर होते हुए छुपकर इबादत करें, वो बातिल होते हुए खुले आम में इबादत करें, ये कैसे सही बात है? हम खुल कर इबादत करेंगे, खुल्लम खुल्ला हम इबादत करेंगे। चनाचे एक सहाबा इकराम की दो जमातें बन गई, एक जमात की रहनुमाई आगे आगे बढ़कर लेकर चलने वाले हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु, और एक जमात के आगे आगे उनकी रहनुमाई करने वाले हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु। दोनों निकलते हैं मक्के के अंदर, सारे लोगों के ऊपर एक सदमा, एक हैबत तारी हो गई कि दो शेर जो मक्के के बहुत ज़्यादा बहादुर पहलवान जिनको समझा जाता था, वो इस्लाम कबूल कर लिए। अब मुसलमानों के ख़िलाफ़ हम कैसे हथियार उठाएंगे, कैसा उनको रोकेंगे? उन्हें फिक्र लाहिक हो गई, उन्हें बहुत ज़्यादा गम हुआ। चुनाचे दोनों जमातें काबतुल्ला शरीफ के पास पहुँचती हैं, वहाँ जाकर नमाज अदा की गई खुले आम। उस वक्त उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, लोगों सुन लो, उमर इस्लाम कबूल कर लिया है, और जो चाहता है अपने बच्चे यतीम हो जाए वो मुझसे मुकाबले के लिए आ जाए, जो चाहता है कि अपनी बीवी बेवा हो जाए मुझसे मुकाबले के लिए आ जाए। आपने खुला चैलेंज दिया सारे लोगों को, उसकी वजह से इस्लाम को बहुत कुव्वत मिली हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम कबूल फरमाने की वजह से। और ये कि वो सिलसिला जारी वो सारी रहा, इस्लाम में लोग आहिस्ता आहिस्ता दाखिल हो गए, लेकिन वहाँ के लोग बहुत हट गर्म थे, अक्सर लोग इस्लाम कबूल नहीं किए, और सहाबा इकराम को तरह तरह की तकलीफ़ें देते रहे। यहाँ तक के हाल ये हुआ कि उन लोगों ने पहले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डरा कर, धमका कर, तकलीफ़ें देकर, मार तोड़ करके सब करके देख लिया रोकने के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिशन से पीछे नहीं हटे, तो अब आखिर में उन्होंने मशवरा किया, चलो हम जाकर बात करते हैं, कुछ लालच वगैरह देंगे। चुनाचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर कहने लगे, अगर आप चाहते हैं माल और दौलत तो हम इतना माल और दौलत देंगे कि आप मक्के के सबसे ज़्यादा अमीर और रईस बन जाएं, आपके कदमों में हम सोना चांदी डालते हैं। अगर आप चाहते हैं अच्छी औरतों से निकाह तो हम जिससे चाहे, जिस औरत से चाहे हम आपका निकाह करा देंगे, आपकी खिदमत में हाजिर कर दें। आप अगर चाहते हैं कि कबीले के सरदार बन जाएं तो हम आपको अपना सरदार मुंतखब कर देंगे। यानी शोहरत, दौलत, औरत जो चाहते हैं हम आपको देने के लिए तैयार हैं, मगर हमारी शर्त यह है कि आप ये काम छोड़ दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अहमकाना बातों के जवाब ने
कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा बल्कि कुरान की आयतें पढ़ना शुरू फरमा। जैसे ही पढ़ना शुरू किए उनके ऊपर सकता तारी हो गया, उनके दिलों पर असर होना शुरू हो गया। तो अब वो कोई जवाब नहीं दिए क्योंकि उनके दिलों में हठधर्मी थी, तो वो मुंह मोड़ कर चले जाते। अब वो समझ गए कि इनको मारने से, डराने से, धमकाने से कुछ भी होने वाला नहीं, लालच देकर भी देख लिए कुछ होने वाला नहीं। अब इनके ऊपर प्रेशर डाला जाए, कैसा? घर वालों का प्रेशर डाला। तो वो क्या था? हज़रत अबू तालिब जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान, जिनकी आप सरपरस्ती में थे, उनसे आकर मिलते हैं और कहते हैं कि देखो तुम्हारे भतीजे को रोक लो। सारे मक्के वाले सारे लोग उनके दुश्मन हो गए क्योंकि वो हमारे माबूदों को बुरा भला कहते हैं, लिहाजा आप उनको रोक लें वरना इसका जो अंजाम होगा उसके ज़िम्मेदार आपका भतीजा होगा। इस तरह की बातें वो कहने लगे। तो पहले तो हज़रत अबू तालिब उनको समझा कर भिजा दिया, फिर वो आए आकर कहने लगे तुम अपने भतीजे को नहीं समझा रहे हो, कुछ अगर बुरा भला हो जाए तो आप ज़िम्मेदार होंगे। इस तरह फिर ज़्यादा फोर्स करने लगे। हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाते हैं और कहते हैं कि देखो भतीजे तुम ये काम छोड़ दो क्योंकि सारे मक्के वाले तुम्हारे दुश्मन बन गए हैं और सारे लोगों से हम मुकाबला नहीं कर सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चचा जान मैं इस काम से रुकने वाला नहीं हूँ। अगर ये लोग एक हाथ में सूरज एक हाथ में चांद लाकर भी दे देंगे तब भी मैं अपने काम से नहीं रुकूंगा, यहाँ तक कि मैं ये इस काम को मुकम्मल कर लूँ या इस काम में मेरी जान चली जाए, तब तक मैं इससे रुकने वाला नहीं हूँ। तो जब अबू तालिब रज़ियल्लाहु तआला ने देखा कि भतीजे का इरादा मुसम्मम है तो आपने फरमाया बेटा तुम जो करना चाहते हो करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ। आपने साथ दिया हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु तआला। तो हुआ ये कि सख्तियाँ बढ़ने लगी। अब वो लोगों ने देखा कि डराने से भी नहीं हुआ, धमकाने से नहीं हुआ, लालच देने से नहीं हुआ, उनके चचा को बोलकर डराने से कुछ नहीं हुआ। तो अब इनके लोगों ने, चूँकि बहुत सारे लोग इस्लाम में दाखिल होना शुरू हुए थे, तो अब इन लोगों ने कहा कि किसी तरह हम इनका समाजी बायकॉट करेंगे। उसको शियाब अबी तालिब कहते हैं। तो उसमें ये हुआ था कि सारे सरदार मिलकर एक माहिदा करी, कागज़ बनाए, उसके अंदर शरायत लिखी गई कि जो भी बनू हाशिम यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वालों से कोई रिश्ता नहीं करेगा, उनके ख़ानदान वालों के साथ कोई खरीदो फरोख्त नहीं करेगा, कोई उनको खाना नहीं देगा, कोई उन्हें पानी नहीं देगा, कोई उनसे मिलेगा नहीं, कोई उन्हें अपनी दावत में नहीं बुलाएगा, कोई उनके पास जाएगा नहीं, कोई उनसे मिलेगा नहीं। और उनको क़ैद कर दिया गया, वो भी कहाँ? वादी में, पहाड़ों के बीच में उनको महसूर कर दिया गया। हज़रत अबू तालिब भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और वो घेराव मुहासरा एक दिन दो दिन का नहीं बल्कि 3 साल तक रहा। इतनी सख्त तकलीफ बर्दाश्त के बाहर, खुद मक्के के लोग बयान करते कि हमारी रूहें तड़प उठती जब उस वादी से, शियाब अबी तालिब से जब मासूम बच्चों के रोने की आवाज़ें आती तो हमारी रूहें तड़प जाती, क्योंकि खाने को नहीं था, पीने को नहीं था। तो अक्सर वक्त ऐसा होता कि सूखे चमड़े जलाकर खाना पड़ता, खाने के लिए कुछ नहीं, पीने के लिए कुछ नहीं, कोई मिलने तैयार नहीं, कोई कारोबार नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, जो भी झाड़ वगैरह का कुछ भी मिल जाता वो खाकर ज़िंदगी गुजारता। सख्त तरीन दिन थे वो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
आपके घर वालों ने इसको बर्दाश्त किया, मुसलमान और बर्दाश्त की। ये 3 साल ऐसे गुजरते हैं, उसके बाद उन्हीं लोगों की तरफ से ये बात आती है कि देखो हम बहुत ज़्यादा जुल्म किए, उनको बहुत तकलीफ़ दिए हैं, ये तो इंसानों से किया जाने वाला सलूक नहीं है, जानवरों से बदतर हमने उनके साथ सलूक किया है, ये अच्छी बात नहीं। खुद उनके जो समझदार लोग थे उनके दिलों में रहम आता है, तो वो लोग मीटिंग बुलाते हैं, बुलाकर बात करते हैं कि भाई क्या किया जाए। सारे लोग इस तरफ जाते हैं कि उनको हमने बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दी है तो क्या करें। तो उस मीटिंग में हज़रत अबू बतालिब भी गए हुए थे, तो उन्होंने मौका पाकर ये कह दिया कि देखो मेरा भतीजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कहते हैं कि जो माहिदा तुमने बनाया था पेपर, वो पेपर के अंदर सारे कागज़ों को दीमक ने खा लिया है, सिवाय उस जगह के जिस जगह पर अल्लाह लिखा हुआ है, अल्लाह का नाम, वही टुकड़ा बाकी है। अगर वो बात सच है तो तुम हमें छोड़ दो, अगर वो सच नहीं है तो मैं अपने भतीजे को तुम्हारे हवाले कर दूंगा। तो लोगों ने कहा चलो ठीक है, देख लेते हैं ये भी बात। चुनाचे वो जहाँ माहिदा करके वो कागजात को बंद करके रखा गया था उसे खोला गया, खोला गया तो सारे के सारे कागजात को दीमक ने खा लिया, ख़त्म हो गया, सिवाय उस कागज़ के टुकड़े के ऊपर जहाँ पर अल्लाह का नाम लिखा हुआ। तो उन लोगों ने कहा कि ठीक है ये बात सच है, इनको छोड़ दिया गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो जो बायकॉट हुआ था, उसको समाजी बायकॉट कहते हैं, सोशल बायकॉट जिसको कहते हैं, समाजी मुकाता वो ख़त्म हुआ। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काम को इतने तकलीफ़ें होने के बावजूद जारी वो सारी रखते हैं। अब होता यह कि अबू जहल वो अपने एक दोस्त मालिक बिन हबीब उनको बुलाता है, वो बहुत ज़्यादा समझदार, बहुत ज़्यादा इल्म रखने वाले आसमानी किताब के आलिम थे, तो उसने चाहा कि किसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहस करके और उनको जैसे आज होता है डिबेट वगैरह इस तरह करके उनको हरा दे, ताकि लोगों के अंदर उनकी जो मोहब्बत है वो ख़त्म हो जाए और वो हक पर नहीं है ये साबित हो जाए। उसके मुताबिक वो बहुत जानने वाला, बहुत पढ़ा लिखा, बहुत समझदार, बहुत ज़्यादा कलाम में कुव्वत और ताकत महारत रखने वाला है, इस तरह वो कहकर अपने दोस्त को बुलाता। बुलाने के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकायतें करने लगता है, तो मालिक कहते हैं कि ठहरो मैं पहले उनसे मिल लेता हूँ, वो कौन है आखिर क्या है, मैं देखूँगा उसके बाद मैं बात करता हूँ। चुनाचे बताया जाता है कि कबीले के सरदार मक्के के बुला भी जाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपसे बात करना है। चुनाचे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बुलाया जाता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं उन सरदारों के दरमियान, वो मालिक जो रहते हैं उनके पास अबू जहल का दोस्त, तो वो दोस्त आने के बाद जैसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता है आपके करीब जाता है और कहता है कि आप क्या कहते हैं, तो आपने फरमाया कि मैं अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाता हूँ, मैं अल्लाह का नबी, इस तरह आपने कहा। तो उसने कहा कि अगर आप अल्लाह के नबी हैं तो आप मेरे 2 सवालों का जवाब दें और मेरी 2 बातें पूरी करें, तब मैं आपको अल्लाह का नबी मानूंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है बोलो क्या है, मैं तुम्हारे लिए वो जवाब देने के लिए तैयार। और उसने कहा अगर आप अल्लाह के नबी हैं तो चाँद के 2 टुकड़े करके दिखाएं। उसने पहली शर्त रखी और दूसरी शर्त रखी, मेरा दूसरा सवाल ये है कि वो आप खुद जान लें मैं क्या चाहता हूँ
वो आप खुद जान लें और मुझे बताएं, तो ये दूसरी शर्त है। अगर आप सच्चे नबी हैं अल्लाह, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चलो पहाड़ खुबैस की पहाड़ी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जाते हैं, दूसरे लोग भी आ जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली के इशारे से चांद के दो टुकड़े कर दिए, एक टुकड़ा इधर एक टुकड़ा इधर, फिर इशारा फरमाया चांद दोनों मिल गए। अब जिन लोगों ने देखा था, जो सही उल अक्ल थे, हक को तस्लीम करने वाले थे, चंद लोग मुसलमान हुए। अब उसने कहा ठीक है, आपने ये तो कर दिखाया, अब दूसरी शर्त मेरी पूरी करो, वो जो मेरे दिल में है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी एक बेटी है जो अपाहिज है, अंधी है और चल फिर नहीं सकती, तुम चाहते हो कि तुम सब तरफ इलाज कर लिए, तुम चाहते हो कि तुम्हारी बेटी अच्छी हो जाए। तो उन्होंने कहा कि लोगों, ला कुफ्र बाद अल ईमान, कुफ्र के बाद ईमान, ईमान के बाद कुफ्र नहीं है। अशहदु अल्ला इलाहा व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कहते हुए उन्होंने कलमा पढ़ा और इस्लाम कबूल कर लिया और खुशी खुशी अपने घर जाते ही। जाने के बाद जैसे ही दस्तक देते हैं, तो वो अपाहिज बेटी जो चलने फिरने के लायक नहीं थी, अंधी थी, आकर दरवाज़ा खोलती है। तो वह मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं दरवाज़ा खोलकर, बेटी तुम्हारा ये कैसे हाल हुआ, तुम कैसे अच्छी हो गई? तो उसने जवाब दिया, ए अब्बा जान, मैं ख्वाब देखी कि मेरे ख्वाब में एक हसीन और जमील बुज़ुर्ग आए और उन्होंने कहा कि बेटा तुम इस्लाम कबूल कर लो, अगर इस्लाम कबूल करोगे तो तुम्हें सेहत मिल जाएगी, शिफा मिल जाएगी और तुम्हारे वालिद भी इस्लाम ला चुके हैं। ये सुनना था कि मैंने फौरन कलमा पढ़ लिया, उठकर देखा तो मेरा सारा जिस्म अच्छा हो गया। ये है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक। उसके बाद जो वाकया हुआ, बताया जाता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के वालों को बोलते बोलते समझाते समझाते जब थक हार गए और उम्मीद नहीं रही कि ये लोग सुधरने वाले नहीं हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से हटकर दूर ताइफ के मुकाम को तशरीफ़ ले जाते। बताया जाता है कि एक रास्ते से 61 किलोमीटर दूर है और एक रास्ते से 91 किलोमीटर दूर है, यानी थोड़ी दूर नहीं, बहुत दूर आप तशरीफ़ ले जा रहे हैं। कई के लिए इस्लाम को फैलाने के खातिर, अल्लाह के दीन को लोगों तक पहुंचाने के खातिर उतनी मशक्क़तें तकलीफ़ें बर्दाश्त करके ताइफ के मुकाम को जाते हैं। तो वहाँ जाने पर, लोगों को समझाने पर, लोग समझने के बजाय, इस्लाम कबूल करने के बजाय नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ कर रहे थे। चनाचे बताया गया कि वहाँ के जो बदमाश थे, उन्होंने बच्चों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, शरीर लड़कों, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ करते, आपको बुरा भला कहते, यहाँ तक कि पत्थरों से मारा करते। उनके मारने की वजह से हुआ यह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से खून बहने लगा और इतना बहा कि आपके नालेन मुबारक में जम गया खून, इतना खून नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अथर से बहने लगा। उधर से अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते आते हैं पहाड़ के और कहते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप हुक्म दें तो दो पहाड़ों के दरमियान इनको पीस कर रख दूँगा ताइफा। फिर एक फरिश्ता आके कहता है कि आप अगर हुक्म दें तो मैं इनको ज़मीन से उठाकर इनको पटक दूँगा, ख़त्म कर दूँगा सारे के सारे लोगों को, कि उन्होंने आपके साथ ऐसा सलूक किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने मुझे इसका हुक्म नहीं दिया, ये नहीं जानते मैं कौन हूँ, हो सकता है इनकी औलाद में अल्लाह की इबादत करने वाले आएंगे, तुम इन्हें छोड़ दो, इन्हें माफ़ करो।
इतनी तकलीफ पहुंचाने वालों को भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ़ फरमा दिया। फिर उसके बाद आप वापस तशरीफ़ लाते हैं तो ये आमुल हज़्न का साल होता है। आमुल हज़्न माने सख्त गम का साल। वो गम का साल इसलिए कि एक तो ताइफ में जाकर इतनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सदमा था ही कि हज़रत अबू तालिब का इंतकाल हुआ। अबू तालिब वो चचा जो बचपन से लेकर हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ठहरे रहे, आपके साथ दिए, खूब चाहने वाले, अपनी जान से ज़्यादा चाहने वाले चचा का इंतकाल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सदमा हुआ। फिर उसके बाद कुछ दिन नहीं गुजरते कि हज़रत ख़दीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का इंतकाल हुआ। तो ये ऐसे वाक़ियात थे कि इसी साल में एक के बाद एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ और गम देने वाले वाक़ियात पेश आए। तो वो साल को आमुल हुज़्न कहा जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सदमों के पहाड़ टूटते हैं। उसके बाद मेराज अल्लाह तबारक व तआला ने करवाया। क्यों? हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतहर पर गमों के पहाड़ टूट गए थे, तो अल्लाह ताला ने आपको तसल्ली देने के खातिर, जैसा कि कभी हमारे पास बच्चे रोते हैं, गम में होते हैं, तो चलो बेटा हम सैर करके आएंगे, दूर जाकर आएंगे, कहते हैं, बच्चे को तसल्ली देते हैं, उसकी तबीयत में कुछ हशास बशास खुशी आ जाती है। तो वैसे से अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना चाहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब गमों के पहाड़ टूट पड़े तो अल्लाह ताला ने आपको तसल्ली देते हुए, देखो हबीब पाक आपका क्या मकाम है, जब आसमान पर बुलाए तो सारे फरिश्ते आपके इस्तकबाल के लिए खड़े हुए, सारी जन्नत आपके लिए सजा दी गई, हूरें आपके इंतज़ार में खड़ी हुई हैं, जन्नत दिखा दी, दोज़ख दिखा दी, यहाँ तक कि अपना दीदार करवा दिया, आपसे कलाम फरमाया, आपको इनामात से नवाजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने। उसके बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाते हैं। उसके बाद तो बहुत सारे वाक़ियात हैं, जो इनकार करने वाले इनकार किए, मानने वाले माने, जिन्होंने माना वो सिद्दीक़ के लक़ब से मशहूर हुए, जिन्होंने इनकार किया तो अपना ईमान बर्बाद किए। और मेराज का वाक़िया एक इम्तिहान था अहले ईमान और मुनाफिकों के दरमियान और कुफार के दरमियान। अहले ईमान तो मान लिए, उन्होंने कहा कि ये सच है। क्यों? हमने बेदेखे अल्लाह को माना है, बेदेखे दोज़ख जन्नत सबको माना है। अगर रसूल कहते हैं वो जाकर आए हैं तो हम उस पर ईमान लाते, लेकिन काफिर जो मानते नहीं थे तो वो कुफ्र में और बढ़ गए। जो मुनाफिक थे अपने आप को मुसलमान जाहिर करते थे, दिल में ईमान नहीं था, उनके लिए तो मौका मिल गया कि ये कैसे हो सकता है, रातों रात में आसमानों की सैर करके आना, जन्नत दोज़ख देख कर आना, ये नहीं मुमकिन है। इस तरह वो मुनाफिक होकर जाहिर हो गए, वरना छुपे हुए थे, यहाँ पर जाहिर हो गए। एक इम्तिहान था ईमान वालों का और ईमान नहीं रखने वालों का कि वो सामने आ गए। और ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का हर गोशा हमारे लिए रहनुमाई करने वाला है, किस तरह हम साबित कदम रहें इस्लाम पर और ईमान पर, हर तकलीफ़ को बर्दाश्त करें, इसका हमें दर्स मिलता है। आखिर में अल्लाह तबारक तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक तआला मीलाद पाक की बरकतों से हम सबको मालामाल फरमा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा, जब तक जिंदा रहें इस्लाम पर जिदारत बदम करे नसीब फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।